मेरे मोहतरम भाइयों, लौंग की भाप लें। लौंग, ये जो लौंग होते हैं, 1 लीटर पानी लें, उसमें 8 से 10 लौंग डालें, उसको अच्छी तरह उबाल लें। वही पानी सेव करके रखे, दोपहर में फिर उसमें 4-5 नए लौंग डाल के फिर उबाल के फिर उसकी भाप लें। बेहतरीन इलाज है। चाहे नाक बंद हो, चाहे सीने का मसला हो, चाहे सांस का मसला हो, चाहे आपका ज़ुकाम हो, चाहे नज़ला हो, उसका बेहतरीन इलाज है लौंग